बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर सलमान खालिद, यूनानी फ़िज़िशियन। आपकी रसोई, आपके दवाख़ाने में एक बार फिर आपका खुशामदीद है, आपका इस्तकबाल है। आज हमारी ये 4th एपिसोड है जिसमें हम बात करेंगे फ़ीवर की, नज़ले की, ज़ुकाम की, खांसी की, यानी कि वायरल इन्फेक्शन की और फ़ीवर की। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि ये वायरल का अटैक या बुखार का अटैक एकदम से होता है। रात बेरात अगर आपको एकदम से बुखार आ जाए, तेज़ बुखार हो जाए और आपको के पास कोई दवा मौजूद नहीं है, आपके पास किसी डॉक्टर का कांटेक्ट नहीं हो पा रहा है या आपके पास कोई भी एंटीपायरेटिक दवाएं मौजूद नहीं हैं, उस वक्त आप क्या करेंगे? आपके पास पैरासीटामॉल भी नहीं मौजूद है, लेकिन आपके पास आपकी रसोई मौजूद है। आप रसोई अपने आप में एक बहुत बड़ा दवाखाना है, उसी की हमारी ये सीरीज़ चल रही है। तो आपके पास रसोई में ऐसी नायाब दवाएं, ऐसे नायाब मसाले मौजूद हैं जो आपके बुखार उतारने में आपकी मदद कर सकते हैं। तो आइए बात करते हैं बुखार की, और आपकी रसोई, आपके दवाखाने में हम बात करेंगे आज फ़ीवर की। अगर आपको फ़ीवर हो जाए तो ज़ाहिर है, बुखार अगर बहुत तेज़ हो जाए, 102 103 हो जाए, तो सबसे पहला काम तो जो आपको पता है, सब जानते हैं कि प्लेन वाटर स्पॉन्जिंग या कोल्ड स्पॉन्जिंग, जैसा भी आपको पानी मिल जाए आप प्लेन वाटर की स्पॉन्जिंग शुरू करा दें। उसके साथ कुछ नुस्खे, कुछ दवाएं मैं बताता हूं। बुखार भी दो तरह का होता है, एक तो वायरल इन्फेक्शन है, या तो फ़ीवर किसी वजह से, अमूमन फ़ीवर वायरल इन्फेक्शन की वजह से आ जाता है, या कभी कभी हीट स्ट्रोक की वजह से भी बुखार आ जाता है, या कोई डिज़ीज़ हो जाए, जैसे कि अगर किसी को निमोनिया है या लीवर एब्सेस हो गया या यूटीआई बहुत कॉमन है, उसमें फ़ीवर होता है। लेकिन ये फ़ीवर धीरे धीरे स्टार्ट होते हैं, बट जो वायरल इन्फेक्शन है या हीट स्ट्रोक या आपका हीट एक्सपोजर की वजह से आपको फ़ीवर आया, ये बहुत एकदम से सडनली ये बुखार आता है कि कुछ घंटों के अंदर, कुछ मिनट के अंदर आपको तबीयत ख़राब हुई और आपके बुखार आना शुरू हो। अगर आपको पास बुखार एकदम से चढ़ गया और साथ में आपको ये लग रहा है कि कुछ वायरल इन्फेक्शन का असर है, कुछ नज़ला ज़ुकाम भी है, तो सबसे पहली जो दवा आपके पास, आपका नुस्खा आपके किचन में मौजूद है, वो होता है आपके पास तुलसी की पत्ती। तुलसी की पत्ती आपके पास सबके किचन में मौजूद रहती है। आप 1 चम्मच तुलसी की पत्ती ले लें, आधा चम्मच दालचीनी ले लें, आधा चम्मच सौंठ ले लें, और सौंठ और दालचीनी अगर आप चाहें तो आधे चम्मच से भी कम रखें, और उसमें 2 या 3 काली मिर्च डाल दें, और इसको आप 1.5 कप पानी में डाल के खूब बॉयल कर लें। और जब ये आधा कप या उससे थोड़ा सा ज़्यादा बचे तो इसको आप पिएँ। ये वही काढ़ा है जो कोविड के ज़माने में आयुष काढ़े के नाम से, आयुष क्वाथ के नाम से, आयुष जोशांदे के नाम से पूरे हिंदुस्तान में इसको यूज़ कराया गया था। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से भी यूज़ कराया गया था। ये कुछ नहीं है, इसमें 4 चीज़ें होती हैं। तुलसी की पत्ती जो 1 पार्ट लेना है, दालचीनी ½ पार्ट लेना है, सौंठ ½ पार्ट लेना है, और काली मिर्च 2 से 3 लेना है, और इसको आपको बॉयल कर लीजिए, बॉयल करके पी लीजिए। आपका जैसा भी बुखार और नज़ला होगा वो आपका तुरंत के तुरंत कम हो जाएगा। अगर आप ये नहीं लेना चाहते हैं तो आपके पास तुलसी की पत्ती मौजूद है, वो ले लीजिए, साथ में अदरक और पुदीना डाल दीजिए। वही बात है, वही नुस्खा है, लेकिन ये अलग तरीके का है। उसमें सौंठ है, अगर सौंठ आपके पास नहीं मौजूद है तो आप तुलसी की पत्ती ले लें, उसमें 1 चम्मच तुलसी की पत्ती, आधा चम्मच आप अदरक ले लें कुटी हुई, और उसमें आप पुदीना डाल लें, 1-2 काली मिर्च डाल दें। अगर दालचीनी हो तो हाफ पीस थोड़ी सी दालचीनी डाल दें, ना हो तो कोई बात नहीं। इसको बॉयल कर लें, इसको पिएँ। इसको पीने उसी तरह से 1-1.5 कप पानी में बॉयल करें, और उसके बाद जब आधा कप या उससे ज़्यादा रह जाए तो इसको पिएँ। एक बार पिएँ, 2 घंटे के बाद फिर पिएँ, आप यकीनन आपका बुखार उतर जाएगा। ये भी आपके पास अगर नहीं मौजूद है तो आपके पास आपके पास लहसुन, जिसे गार्लिक कहते हैं, वो ज़रूर मौजूद होगा। लहसुन के अंदर एंटीबैक्टीरियल होता है, एंटीवायरल होता है, एंटी फंगल होता है, एंटीपायरेटिक होता है। लहसुन में काफ़ी खूबियाँ हैं। अगर आप 3 या 4 जवे लहसुन के ले लें और उसको छील करके चबा के खा लें और उसके साथ गर्म पानी पी लें, तो आप यकीन मानिए आपकी बुखार तुरंत उतर जाएगा। एक और नुस्खा बुखार का बता रहा हूँ, अगर ये भी आपके पास नहीं है, आपके पास आपके घर में हल्दी होगी, हल्दी, सौंठ और काली मिर्च ले लें। हल्दी 1 चम्मच ले लें, सौंठ आधा चम्मच ले लें, 3-4 काली मिर्च डाल दें, इसको पानी में खूब बॉयल करें। और अगर डायबिटीज़ नहीं है तो शक्कर मिला लें, और शक्कर मिला के इस्तेमाल करें। यकीनन आपका बुखार जितनी जल्दी मुझे लगता है कि कोई दवा से उतरता है, उतनी जल्दी आपका बुखार उतर जाएगा। बस साथ में कोल्ड स्पॉन्जिंग ज़रूर करते रहें। बुखार के साथ अगर आपको नज़ला हो गया है, ज़ुकाम है, आपकी नाक बह रही है, तो एक हमारे यूनानी में एक प्रिपरेशन आता है जिसको अर्क़ अजीब कहते हैं।
जो मुख्तलिफ़ कंपनीज़ का मुख्तलिफ़ नाम से आता है, जैसे हमदर्द का कुलज़म के नाम से आता है, सब्ज़म के नाम से आता है, हमारी ख़ुद की कंपनी का अल्टीमेट के नाम से आता है। ये एक छोटा सा शीशी होती है जिसमें लिक्विड होता है, जिसमें सतअजवाइन, सचपोजीना और काफूर मिला हुआ होता है। ये सचमुच अल्टीमेट होता है और हर काम में इसको इस्तेमाल किया जा सकता है। अगर आपके नज़ला भी है और सर में दर्द हो रहा है तो आप थोड़ा सा एक बूंद अल्टीमेट लेकर के अपनी उंगली के ऊपर और उसको नाक के ऊपर इस तरह से लगा लें, अपने फोरहेड पर लगा लें। आपको बहुत जल्दी फ़ायदा होगा, आपका सर का दर्द कम हो जाएगा, फ़ीवर उतरने में भी फ़ायदा करेगा। अगर आपको आपके नज़ला है, नाक बहुत बह रही है और छींकें आ रही हैं और आपको ऐसा लग रहा है कि खांसी भी शुरू होने वाली है, आप अपना स्टीमर ले लें या पानी, एक बर्तन में पानी खौला लें और उसमें 2 या 3 बूंद इसी अल्टीमेट या सब्ज़म या कुलज़म या अर्क़ अजीब को डाल करके और उससे अगर आप भपारा लेंगे तो यकीन मानिए बहुत जल्दी आपको फ़ायदा हो जाएगा। और अगर साथ में आपको खांसी आ रही है, खांसी आना शुरू हो गई है, अब आप क्या करें, तो इन दवाओं के साथ आप बादाम ले लें, 2 या 3 बादाम ले लें, काली मिर्च ले लें, 3-4 लौंग ले लें, बादाम, काली मिर्च और लौंग, इसको पीस लें। पीसने के बाद इसको शहद में मिला के पेस्ट बना लें और पेस्ट बनाने के बाद इसको अगर खांसी आने लगे तो थोड़ा थोड़ा सा आप अगर ज़बान से चाटते रहेंगे, शर्त ये कि डायबिटीज़ ना हो तभी आप शहद ले सकते हैं। आप इसको चाटते रहेंगे तो आप यकीन मानिए आपकी खांसी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी और वक्ती तौर पे रुक जाएगी। ये मैंने रात के नुस्खे बताए। रात में आपको अगर इस तरह की प्रॉब्लम हो जाती है तो आपको ये दवा आप ले सकते हैं, रात का मतलब इमरजेंसी में, और उसके बाद आप अपने डॉक्टर से रुजू करें। अगर फ़ीवर परसिस्ट कर रहा है, बार बार रह रहा है, नहीं ठीक हो रहा है तो यकीनन कोई और प्रॉब्लम भी है, सिर्फ वायरल इन्फेक्शन नहीं है, तो अपने डॉक्टर से परसिस्ट करें। जैसा कि मैंने बताया, बुखार बहुत सी वजूहात की बिना पर आ सकता है, लीवर एब्सेस हो सकती है, यूटीआई होता है, न्यूमोनिया भी हो सकती है, बहुत सी और दीगर बहुत सी बीमारियां होती हैं जिसमें बुखार आता है। तो खाली बुखार को वायरल इन्फेक्शन ना समझें, लेकिन अगर 2 से 3 दिन ये बुखार रहता है तो ज़रूर आप अपने डॉक्टर से रुजू करिए। ये जो दवाएं मैं बता रहा हूँ ये मैं इमरजेंसी में, जिस वक्त आपके पास कोई दवा मौजूद ना हो या आप नहीं लेना चाहते हो अंग्रेज़ी दवाएं या एलोपैथिक मेडिसिन, उस वक्त आप इन दवाओं को लें। लेकिन अगर बुखार परसिस्ट करे तो ज़रूर अपने डॉक्टर से बात करें। एक और दवा मैं आपको बताना चाहता हूँ, एक और प्रॉब्लम है। जैसे ये तो मैंने सब बताया वायरल इन्फेक्शन के, अगर आपको वायरल इन्फेक्शन हो जाए तो आप इस तरह की दवाएं ले सकते हैं। लेकिन एक प्रॉब्लम और होती है, हीट स्ट्रोक। हीट स्ट्रोक का मतलब सिर्फ हीट स्ट्रोक में तो और भी चीज़ें होती हैं, लेकिन हीट स्ट्रोक का मतलब गर्मियों में सडन आप गर्मी में गए और एक्सपोजर में गए, हीट का एक्सपोजर हुआ और उसके बाद आपको बुखार आ गया। अब अगर आपको बुखार आ गया तो देखिए, इसको डिफ्रेंशिएट करना बहुत ज़रूरी है कि फीवर किस वजह से आ रहा है। अगर वायरल इन्फेक्शन है, उमूमन ठंड की वजह से, वायरल इन्फेक्शन गर्मियों में भी होता है, जाड़ों में भी होता है, जिसमें नाक भी बहती है, जिसमें हलक में खराश भी होती है, जिसमें हल्की हल्की खांसी भी आती है और उसके साथ बुखार होता है। लेकिन अगर एकदम सडन आपको बुखार हो जाए, आप कहीं गर्मी में गए, बहुत ज़्यादा गर्मी लग रही थी और उससे वापस आए, तो आपको ये लग रहा है, आप बिल्कुल 100% कन्फर्म है कि आपको बुखार गर्मी की वजह से, हीट स्ट्रोक की वजह से आया है, हीट की वजह, सॉरी मैं बार बार हीट स्ट्रोक कह रहा हूँ, हीट की वजह से, गर्मी के एक्सपोजर की वजह से आपको बुखार आ रहा है। ऐसे में आप क्या करें? इसमें ये दवाएं तो आप जो ले रहे हैं वो तो ले सकते हैं, लेकिन इसके साथ दो नुस्खे मैं आपको बता रहा हूँ जो गर्मी की वजह से आए हुए बुखार में बहुत फ़ायदा करता है। जिसमें एक तो ये है कि संदल का पाउडर अगर आपके पास मौजूद है, अगर आपके घर में सैंडल का पाउडर आपके पास मौजूद है तो आप वो थोड़ा सा सैंडल पाउडर ले लें, संदल का बुरादा जिसे कहते हैं, घर में अक्सर उमूमन आपके किचन में रहता है, तो संदल का बुरादा थोड़ा सा ले लें और उसमें आप गुलाब जल डाल लें और वो एक पेस्ट ऐसा बना लें। और पेस्ट बनाने के बाद आप उसको अगर अपने फोरहेड पर लगाएंगे, फोरहेड पे लगाने के बाद थोड़ी देर के लिए आप उसको लगा के छोड़ दें। अगर हीट की वजह से, अगर हीट एक्सपोजर की वजह से बुखार है तो यकीन मानिए तुरंत ख़त्म हो जाएगा। एक नुस्खा और बताता हूँ हीट एक्सपोजर का। आपके पास गुलाब का अर्क गुलाब सबके किचन में रहता है, वो आप थोड़ा सा आधा कप अर्क गुलाब ले लें, आधा कप सिरका ले लें, कोई भी सिरका हो आपके पास, किसी भी तरीके का सिरका हो ले लें, आधा कप गुलाब, आधा कप सिरका, ये दोनों ले लें और इसको 1.5 से 2 लीटर पानी में घोल लें। पानी ठंडा होना चाहिए, गर्म पानी ना हो, रूम टेम्परेचर पे नॉर्मल वाटर हो या ठंडा पानी हो, और इसको 1 से 1.5 लीटर पानी में इसको घोल लें। घोलने के बाद पेशेंट को जिसके बुखार है उसको लिटा दें और उसके फोरहेड पर, माथे पर करीब 1 फीट दूरी से
थोड़ा थोड़ा धार के साथ थोड़ा थोड़ा ऐसे टपकाएं कि आँख के ऊपर कोई पट्टी रख दें और वो माथे पर आकर के माथे पर रहे, आपके फोरहेड पे रहे और बह करके पीछे जाए और साइड में जाए, आँखों की तरफ ना आए, आँख पे कोई पट्टी या कपड़ा रख दें। इसी को यूनानी थ्योरी में नुतूल करना कहते हैं, इसी को हम लोग धारणा कहते हैं और इसी को आयुर्वेद में शिरोधारा कहते हैं। तो अगर आप गुलाब के पानी और सिरके को 1 कप ले करके और 1-1.5 लीटर पानी में घोल के अगर आप नुतूल करेंगे, आप सर पे डालेंगे, माथे पे डालेंगे, वो सर पे जाएगा, यकीन मानिए ये 1-1.5 लीटर पानी आपका 10 से 15 मिनट लगेंगे उसको डालने में, ये ख़त्म नहीं होने पाएगा और मरीज़ का बुखार उतरना शुरू हो जाएगा। एक शिकायत मैं अपने नाजरीन से, अपने यूट्यूब दोस्तों से करना चाहता हूँ, वो ये है कि जैसा कि मैंने बताया कि ये जो संदल का पाउडर के साथ और संदल के पाउडर के साथ ये गुलाब और सिरके का, ये हमेशा अगर किसी हीट स्ट्रोक की वजह से या हीट एक्सपोजर की वजह से फ़ीवर हुआ है तभी इस्तेमाल होगा। होता क्या है कि यूट्यूब पर या सोशल मीडिया के मुख्तलिफ़ प्लेटफॉर्म्स पर हमारे लोग देखते हैं वीडियो और उसके बाद वो उसको पूरी तरीके से समझते नहीं है, रिसर्च नहीं करते हैं या रिसर्चेस नहीं देखते हैं उसकी और उसको इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं। तो जो भी बातें हम आपको बता रहे हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप इसको बिना समझे, बिना बूझे, बिना इसको क्रॉस चेक किए हुए यूज़ करें और यूज़ करने से पहले एक बार अच्छी तरीके से समझ लें। जैसे कि ये 2 चीज़ें मैंने सिरका और रोगन गुलाब वाला, आपको अर्क गुलाब वाला जो नुस्खा बताया, ये अगर किसी नज़ले के मरीज़ में अगर आप डाल देंगे तो ये समझ लीजिए कि बैकफायर कर जाएगा। या संदल के पाउडर का लेप अगर मैंने बताया और वो आपने कहीं किसी नज़ले बुखार का या वायरल इन्फेक्शन के मरीज़ जिसको जाड़े की वजह से, कोल्ड की वजह से उसको फ़ीवर हुआ है, उसमें कहीं आपने अगर उसको लगा दिया तो ये बैकफायर कर जाएगा। इसलिए अच्छी तरीके से समझ के सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स पर जो चीज़ें आपको ने सुन रहे हैं, आप देख रहे हैं, उसको अच्छी तरीके से समझ के, देख के तभी आप इस्तेमाल करें तो बेहतर होगा। ऐसे इस्तेमाल करने में अक्सर बैकफायर भी कर जाता है। आज की हमारे इस व्लॉग में मैं यहीं पे ख़त्म करता हूँ। अगर आपने हमारी ये शक्ल पहली बार देखी हो तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आपको हमारी अगर ये वीडियो पसंद आ रही है तो इसको लाइक कर दीजिएगा। पीछे जाके मैं लिंक में लिंक दे दूँगा। इसकी जो पीछे हमने जो 3 या 4 हमारे 3 एपिसोड्स और आ चुके हैं उसको भी ज़रूर देख लीजिएगा। आगे के एपिसोड्स में हम लोग बात करेंगे कि हम घरेलू नुस्ख़ों से कैसे अपने वज़न को कम कर सकते हैं। हमारे अक्सर अर्टिकेरिया हो जाता है, यानी पित्ती उछल जाती है, खुजली हो जाती है, उसको हम कैसे ख़त्म कर सकते हैं, उस पर भी हम आगे के एपिसोड्स में बात करेंगे। जल्दी ही हमारा अगला एपिसोड आएगा। उस वक्त तक के लिए हमें भी अपनी दुआओं में याद रखिए। बहुत बहुत शुक्रिया।